ਇਹ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਗਏ ਹੌਜਰੀ ਦੇ ਵਪਾਰੀ ਸੀ ਪੈਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਪਰ ਅੱਜ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਜੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਦੂਜਿਆਂ ਰੇੜੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਪਾਲਦੇ ਨੇ ਸਮੇਂ ਦੀ ਖੇਡ ਇੰਨੀ ਪੁੱਠੀ ਹੋਈ ਕਿ ਕਰਜ਼ੇ ਦੀ ਸਿਰ ਤੇ ਪੰਡ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਸੋਚਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਹ ਵੀ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਉਹ ਗੇਮ ਸਾਰੀ ਪੁੱਠੀ ਪੈ ਗਈ ਸਿਰ ਤੇ ਕਰਜ਼ੇ ਦੀ ਪੰਡ ਹੋ ਗਈ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੁਣ ਕੁਲਫੀ ਦੀ ਰੇੜੀ ਲਗਾ ਕੇ ਖੜੇ ਆ ਪੈਸੇ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ ਹੋਏ ਪਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਿ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਿ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਜਦੋਂ ਸਮੇਂ ਨੇ ਪਲਟੀ ਮਾਰੀ ਅਸਮਾਨ 'ਚ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਗਿਰਜੇ ਦੀ ਸਾਰੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਭਰਿਆ ਆ ਵਾ 60-70 ਬੰਦਿਆਂ 'ਤੇ ਮਾਲਕੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਕਹਿਣ 'ਚ ਵਰਡ ਆਉਂਦਾ ਚਲੋ ਮਾਲਕੀ 'ਤੇ ਕੀ ਕਰਨੀ ਉਹ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸਾਰੇ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਮਤਲਬ ਇੰਨੇ ਬੰਦੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਲੁਧਿਆਣੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਾਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸੀ ਇਕੱਲਾ ਹੌਜਰੀ ਦਾ ਹੀ ਕਾਰੋਬਾਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾਲ ਹੋਰ ਬੜਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸੀਗਾ ਜੀ ਟੈਂਟ ਹਾਊਸ ਸੀ ਆਟਾ ਚੱਕੀ ਸੀ ਕਰਿਆਨੇ ਦੀ ਸ਼ੋਪ ਸੀ ਡੈਰੀ ਫਾਸਟ ਫੂਡ ਛੋਟਾ ਅਤੇ ਗੱਡੀਆਂ ਸੀ ਡਰਾਈਵਰ ਚਲਾਉਂਦੇ ਸੀ ਬੜਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸੀਗਾ ਕਿੱਥੇ ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸੇਵਾ ਲੈਂਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਕਈ ਘਰਾਂ 'ਚ ਰਾਸ਼ਨ ਪਹੁੰਚਾਈਦਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਕਿੱਥੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਆਪ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾ ਕੇ ਮੂੰਹ ਛੁਪਾ ਕੇ ਲੰਗਰ ਛਕਦੇ ਸੀ ਮੂੰਹ ਛੁਪਾ ਕੇ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਰੋਜ਼ ਲੰਗਰ ਛਕਣਾ ਦੋ ਟਾਈਮ ਜਾ ਕੇ ਅਤੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੂੰ ਹੋਈ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਇਹ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਇੱਥੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਹੀ ਛਕੀ ਜਾਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਆਪ ਰੋਡ 'ਤੇ ਆਏ ਮਹਿਲਾਂ 'ਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਅੱਜ ਰੈਂਟ 'ਤੇ ਰਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕਿਉਂ ਬਣ ਗਏ ਸਾਰੇ ਮੁਹੱਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਢਿੰਡੋਰਾ ਪਟਿਆ ਕਿ ਬੜੇ ਗੁਰੂ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਪਰ ਸਿਰ 'ਤੇ ਕਰਜ਼ਾ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਮੁੜ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਹੀ ਆ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆ ਰਿਹਾ ਵੀ ਸੁਸਾਈਡ ਕਰ ਹੌਜਰੀ ਦੇ ਵਪਾਰੀ ਤੋਂ ਸਵੱਬ ਕਿਵੇਂ ਬਣਿਆ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਦੀ ਰੇੜੀ ਲਾਉਣ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਬੰਦੇ 'ਤੇ ਮੁਸੀਬਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਫਿਰ ਟੱਕਰਾਂ ਮਾਰਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਰਾਹ ਲੱਭਦਾ ਆ ਬਾਕੀ ਸਿਆਣੇ ਦੀ ਕਹਾਵਤ ਹੈ ਕਿ ਲੋੜ ਕਾਢ ਦੀ ਮਾਂ ਆ ਸਿਆਣਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਛੱਡਿਆ ਤਾਂ ਮੋਸਟਲੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਬੰਦਾ ਫਰਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ ਅਤੇ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਪਰਸਨਲ ਨੌਨ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਗਿਆ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਐਜ਼ ਏ ਫਰੈਂਡ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ 5000 ਰੁਪਏ ਦਿੱਤਾ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ 10000 ਰੁਪਏ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਮੈਂ 15000 ਰੁਪਏ ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਛੱਡਿਆ ਸੀਗਾ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸੱਚੀ ਘਟਨਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਆਉਂਦੇ ਸਰ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ 15000 ਸੀਗਾ ਮੇਰਾ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਲੱਗ ਗਿਆ ਅਤੇ ਸਮਾਂ ਐਡਾ ਮਾੜਾ ਸੀਗਾ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੋ ਸਮਾਂ ਇੰਨਾ ਮਾੜਾ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ 1 ਤੋਂ 2 ਮਹੀਨੇ ਲਗਾਤਾਰ ਛਿਆੜਾ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵੇਰ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਲੰਗਰ ਉੱਥੇ ਛਕਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਆਟੇ ਦੀ ਥੈਲੀ ਖਰੀਦਣ ਦੇ ਵੀ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦੇ ਕੁਛ ਦਿਨ ਅਗਰ ਦੁੱਖ ਦੇ ਆ ਜਾਣ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੌਸਲਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪ ਨੂੰ ਇਹੀ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰੀਦਾ ਵੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬਲਵਾਨ ਹੈ ਅਤੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਡਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਸਮਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅਰਸ਼ ਤੋਂ ਫਰਸ਼ 'ਤੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਫਰਸ਼ ਤੋਂ ਅਰਸ਼ 'ਤੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਸਮੇਂ ਦੀ ਮਾਰ ਪਈ ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅਰਸ਼ ਤੋਂ ਫਰਸ਼ 'ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੌਜਰੀ ਦਾ ਵਪਾਰੀ ਸੀ ਪਰ ਅੱਜ ਉਸ ਨੂੰ ਪਰਿਵਾਰ ਪਾਲਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਦੀ ਰੇੜੀ ਲਾਉਣੀ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਸ ਰੇੜੀ ਦੀਆਂ ਜਿਸ ਨੂੰ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਗਏ ਹੌਜਰੀ ਦੇ ਵਪਾਰੀ ਸੀ ਪੈਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਪਰ ਅੱਜ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਜੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਦੂਜਿਆਂ ਰੇੜੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਪਾਲਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਹਾਲਾਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਰੇੜੀ ਚਲਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਪਰਿਵਾਰ ਪਾਲ ਰਹੇ ਨੇ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਫਤਿਹ ਦੇ ਇਜ਼ਾਜ਼ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਮੇਰਾ ਸਰ ਜੀ ਨਾਮ ਜਾਣ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਫਤਿਹ ਹੈ ਜੀ ਫਤਿਹ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਆਪਣੀ ਇੱਥੇ ਫੂਡ ਟਰੱਕ ਲੱਗਦਾ ਜੀ ਵੀਰ ਜੀ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਹੌਜਰੀ ਦਾ ਵਪਾਰੀ ਤੋਂ ਸਿੱਧਾ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਦੀ ਰੇੜੀ ਦੇ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਪਲਟੀ ਵੱਜੀ ਸਮੇਂ ਦੀ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਮੇਂ ਦਾ ਕੋਈ ਕਰਮਾਂ ਦੀ ਖੇੜੀ ਹੈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਚੰਗੇ ਕਰਮ ਇਸ ਜਨਮ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਕੋਈ ਪਿਛਲੇ ਜਨਮਾਂ ਦਾ ਲੇਖਾ ਜੋਖਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਤਾਂ ਮਿਲਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਾਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸੀ ਇਕੱਲਾ ਹੌਜਰੀ ਦਾ ਹੀ ਕਾਰੋਬਾਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾਲ ਹੋਰ ਬੜਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸੀਗਾ ਜੀ ਟੈਂਟ ਹਾਊਸ ਸੀ ਆਟਾ ਚੱਕੀ ਸੀ ਕਰਿਆਨੇ ਦੀ ਸ਼ੋਪ ਸੀ ਡੈਰੀ ਫਾਸਟ ਫੂਡ ਛੋਟਾ ਅਤੇ ਗੱਡੀਆਂ ਸੀ ਡਰਾਈਵਰ ਚਲਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ ਬੜਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸੀਗਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬੜੀ ਕਿਰਪਾ ਸੀਗੀ ਅਤੇ 2004-05 ਤੱਕ ਮੈਂ ਸਹਿਜਧਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਸਾਂ ਕਲੀਨ ਸ਼ੇਵ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਦੇ ਵਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਰੱਖੇ ਹੈਗੇ ਨਾ ਧਿਆਨ ਸੀ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵੱਲ ਅਤੇ ਕੋਈ ਐਸੀ ਕੋਈ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਪਿੰਦਰਪਾਲ ਜੀ ਦੀ ਕੈਸਟ ਹੈ ਭਾਈ ਪਿੰਦਰਪਾਲ ਜੀ ਬੜੇ ਗੁਰਮੁਖ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਥਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੈਸਟ ਆਈ ਸੀ ਸਾਕਾ ਸਰਹੰਦ ਉਹ ਕੈਸਟ ਸੁਣ ਕੇ ਮੇਰਾ ਜੀਵਨ ਬਦਲ ਗਿਆ ਜੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਕੈਸਟ ਲਿਆ ਕੇ ਸੁਣੀ ਮਨ ਅੱਖਾਂ ਰੋਈਆਂ ਭਰ ਆਈਆਂ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਅੰਦਰੋਂ ਸਾਰੀ ਗੰਦਗੀ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਗਈ ਅੱਖਾਂ ਰਾਹੀਂ ਹੰਝੂਆਂ ਰਾਹੀਂ ਅਤੇ ਕਰਦੇ ਕਰਾਉਂਦੇ ਜੀ ਮੈਂ ਕੇਸ ਰੱਖੇ
केस रख के तो गुरुवाला बन गया जी, अमर छक लिया सारे परिवार समेत, अपनी वाइफ समेत, बच्चे उदो बिल्कुल छोटे सके, बेटा तो शायद उदो होया नहीं सीगा। तो 2005 दे विच मैं गुरुवाला बन गया जी। 3-4 साल लगातार मैं दरबार साहब आंदा रहा वा, हर वीरवार की वीरवार संगत करते सी इत्थे आके, मन पवित्र हो गया माया तो, बहुत ज़्यादा मन पवित्र हो गया जी, माया तो ना मोह जिहा खत्म हो गया। लुधियाने एक अकाल साहिब निष्काम सेवा सुसायटी नाम की संस्था शुरू की, जिहदे विच असीं 100 तों वध बच्चों दीआं फीसां ते टोटली सारा स्कूल का जिम्मा चुकते सीगे, ते उस दे नाल फिर कोई 20-25 परिवारां नूं राशन भी दिंदे सीगे। महल्ले दे विच कोई धी भैण दे कोई विआह शादी की लोड़ है, होर भी कोई यारां दोस्तां नूं किसे किस्म की माया की लोड़ है, सारी हैल्प करी दी सीगी। पर करदे करवाउंदे जी समें की खेड़ एड्डी पुट्ठी हुई कि करजे की सिर ते पंड हो गई, तो सोचा ही नहीं सीगा भी ये भी कम हो जाएगा, तो वह गेम सारी पुट्ठी पै गई, सिर ते करजे की पंड हो गई। अज तुहाडे सामने हुण कुल्फी की रेहड़ी लगा के खड़े हैं जी। सरदार जी किस तरह का समा से जो हौजरी के व्यापारी से उदो पैसे दे आई चलाई रही थी, तो अज पैसे के मुहताज होए पे हो तुसी, तो किन्नियां के परेशानियां किन्नियां के मुश्किलों का सामना करना पाया जो समय ने पलटी मारी है? मुश्किलों जी सामना हुण देखो बिल्कुल बंदा आसमान च होए तो जमीन पर गिर जाए तो सारिया मुश्किलों नाल ही भरिया आया वा, कि 60-70 बंदियां ते मालकी करनी है, मतलब एक कहण च वर्ड आता चलो मालकी तो की करनी, वो अपना काम करते सारे अपना अपना काम करते, मतलब इन्ने बंदे अपने कोल काम करते होंगे सीगे। तो अज इस रेहड़ी ते खड़े हैं जी आइसक्रीम वाली, तो सारा समा मुश्किलों नाल ही भरिया है जी। जदों लुधियाणा छड्डिया इत्थे आए हैं अमृतसर, सिर्फ यही सोच के आए हैं, अपना इत्थे कोई परसनली रिश्तेदार नहीं सीगा जी, सिर्फ ये सोच के आए हैं भी चलो दरबार साहब जावांगे कुछ दिन रहांगे, छत मिलेगी रहण नूं ते गुरु घर लंगर छकते रहांगे। तो जिहड़ी सब तों वड्डी गल जो असीं इत्थे आए भी है, तो मैं कपड़े की दुकान पर जॉब की है, उस तो पहला 2-3 महीने मैं फ्री रहा हाँ, तो तुसीं यकीन मन्नो कि मेरे पिछे ना लुधियाणा जो मैं छड्डिया तो मोस्टली लोगों को यह लगता सीगा भी लोगों के पैसे लैके बंदा फरार हो गया वा, तो पर जिहड़े मेरे परसनल नॉन सीगे उन्होंने पता सीगा भी जो गया खाली हथ एज ए फ्रेंड किसी ने मैनूं 5,000 रुपये दिता, एक मेरे दोस्त सीगे उन्होंने मैनूं 10,000 रुपये दिता, मैं 15,000 रुपये लैके तो लुधियाणा छड्डिया सीगा, ये बिल्कुल सच्ची घटना है। अच्छा जी, तो दूसरी गल ये कि जो अं इतने आए आँदे सर मैं बीमार हो गया वा, जो 15,000 सीगा मेरा हस्पताल चला गया, तो समा एडा माड़ा सीगा, तुसी पुछ रहे हो समा इन्ना माड़ा सी कि असी 1 तों 2 महीने लगातार छिहाड़ा साहब गुरु घर के सवेर शाम का लंगर उत्थे छकदे रहे हैं, भी आटे की थैली खरीदने के भी पैसे नहीं सी हुंदे, इन्ना समा माड़ा वेख्या जी। ज़्यादातर जिहड़े दूजिया की सेवा करते हैं उन्होंने रब मेवा जरूर दिंदा है, पर तुसी सेवा निभाउंदे निभाउंदे आप रोड ते आए, महलां च रहण वाला अज रेंट ते रह रहा है, किस तरह के हालात क्यों बन गए ने? हालात इदां वीर जी, मैनू भी लगता कि मेरी स्टोरी सब नालों वक्री है, मैनू यकीन नहीं हुंदा भी वाकई भी सेवा करन वाला, असीं भी यही सुनते रहे हैं महापुरशां दे कथावां दे विच भी सेवा करन वाले नूं फल मिलता है, चलो फल की इच्छा रख के मैं कदे भी नहीं काम किया। सब नाल वड्डी गल यकीन मन्नियो जी, असीं उत्थे संस्था चलांदे सां, जदों कोई ऐटोमैटिक आ कि कुछ संस्थावां चलदियां ने, राजनीतिक बंदियां दा भी आउण जाण हो जांदा वा, लुधियाणे बड़ा नाम आ बैंसां दा, बैंस ब्रदर दा, ते मतलब साढ़े महल्ले दे विच पॉलिटिक्स बंदियां नूं कदे ये नहीं सी पता भी इह संस्था मेन किहड़ा बंदा चलाउण वाला, क्योंकि मैं कदे अपने आप नूं मूहरे नहीं सी कीता है, 1-2 साढ़े मेन खास सज्जण सीगे मैं हमेशा उन्हां नूं मूहरे रखदा सीगा, पिछे रह के सेवा करदी सी, कदे असी ते संगत करदे ही सिख्या सीगा जी सज्जे हथ नाल दान देना ते खब्बे नूं बिना पता लगे, ते सारी उम्र इदां ही सेवा कीती आ। पर दुख तो हुंदा है भी असी अज इत्थे खड़े हो गए हैं, पर चलो हुण महाराज नाल गिला शिकवा नहीं कर सकते है, उन्हां नाल प्यार ही इन्ना है, उहदी रजा दे विच राजी हां जी जिथे उह रखदा है। जदों याद आउंदी है अपने व्यापार की चेते आउंदे आ, जिवें तुसीं दस रहे हो 60 तों 65 बंदे तुहाडे थले सी जिहड़े जॉब ते सी, तां जदों हुण याद आउंदी है तां रब नाल नाराजगी हुंदी है, रब्बा महलां तों सिद्धा ही तुसीं इत्थे इस हालात दे विच रहिंदा रब नाल नाराजगी हुंदी? जदों 17 दे विच लुधियाणा छड्डिया जी उदों नाराजगी सीगी, उदों बहुत नाराजगी सीगी, सच ते सीगा सच है सच ही बोलूँगा, उदों बड़ी नाराजगी सी, उदों मन दे विच एक वारी आया भी यार जदों दे ना गुरू दे लड़ लग्गिया ते चंगा टाइम नहीं वेख्या, ते हालांकि ये गल कई वीर देखने वालों नूं गुस्सा भी लगता भी मैं ये गल कहना, पर जिते बीती होवे वीर जी उहनूं पता हुंदा है ना, ते किथे ते मैं नहीं कहिंदा कि मेरे करके किसी दी रोटी चलदी सी, किथे ते महाराज साडे कोलों सेवा लैंदे सीगे कि कई घरां च राशन पहुँचाईदा सीगा, ते किथे इत्थे आ के आप गुरुद्वारे जाके मूँह छुपा के लंगर छकदे सी, मूँह छुपा के कि इस तरह के जदों रोज़ रोज़ लंगर छकना 2 टाइम जाके, तो प्रबंधकों नूं हो ही जांदा भी ये सारा परिवार इत्थे दिन रात प्रशादा ही छकी जांदा, ते इस तरह। वीर जी चलो बहुत वड्डी तुहाडी मेहनत है जी, तुसीं अज भी मेहनत नूं तरजीह दे रहे अपना परिवार पा रहे हो, मैं भी जानना चाहुंदा कि जदों तुसीं
अमृतसर साहब आए थे जिवें तुसीं दस रहे रिश्तेदार भैन भरा नहीं है तुहाडे इत्थे फिर भी रब दे दर ते आ के नीवें होए रब ने सहारा दिता है तुहानूं तां जिन्हां दी तुसीं मदद करदे रहे सी उस समय जिन्हां नूं संस्था बनाई सी उन्हां दे विचों किसी ने भी तुहाडी आवाज नहीं पुछी किसी मैंबर ने तुहाडे नाल जिहड़े सज्जन सेवा निभाउंदे होए नहीं उन्हां ने किसी ने आवाज नहीं पुछी। देखो जी जिहड़े ते महाराज साढ़े जिन्हां लोकां दी साढ़े कोल सेवा लै रहे सीगे उह ते विचारे पहलां ही उदा के होंगे ने उन्होंने तो की मेरी बात पूछनी सी। हाँ जी मैंबरों चो गई है तो उन्होंने दो मैंबर ऐसे सिगे भी जोड़े मेरे जिगरी यार ने उन्हों का मैं नाम नहीं लवागा तो वो कुछ परहेज करते हैं उन्होंने एक बंदा बाहर है एक बंदा अज लुधियाने वो अज भी मेरे नाल मुड़े ना मुड़ा डा के खड़े ने जो तो मेरे सिर पर 30-35 लाख करजा सगा मैं ना अपने एक फ्रेंड ने वैसे गल की लुधियाने वाले मैडिकल का काम उन्होंने मैं उन्होंने गल की मैं क्या यार भी सारे महल के सारे शहर के अं ढंडोरा पटिया कि बड़े गुरु वाले हैं पर सिर पर कर्जा होगा तो मेरे को लोगों के पैसे नहीं मुड़ रहे है तो कहना हूँ तो मैं हूँ यही है दिमाग चाह रहा भी सुसाइड कर लिए तो अच्छा उन्होंने वाइफ है ना भैन जी मैं उन्होंने कहना वा उन्होंने भैन जी मतलब इंसानियत कुट कुट के भरी हुई है तो वो उन्होंने कहना जी गल पई तो मेरे को अपना सारा जो उन्होंने गहना गट्टा से सोना से सारा मेरे को आए भी तुम सुसाइड वाले पास ना जायो भी पैसे की लड़ है तो तुम आह रख लो तो मैं क्या भैन जी थोड़े पैसे ले ले आ सोना रखूँगा तो मैं वैसे मर जूँगा मेरे च इन्नी हिम्मत नहीं हैगी कि मैं थोड़ा गहना रख के तो चलो उन्होंने फिर किसी तरीके मेरी सोना नहीं दिता मेरी 15 लाख रुपये की उन्होंने मेरी हैल्प की तो वो 15 लाख रुपये चो मैं करते कराते कोई 5-4 लाख उन्होंने मोड़िया उत्थे काम करते करते तो फिर जो साडा घरे थोड़ा करे मैनू हिस्से दे विच एक प्लाट मिलिया सी जदों मैं लुधियाणा शहर छड्या वो प्लाट के जो भी कागज पत्र सीगे मैं अपने मैडिकल वाले फ्रेंड नूं दे आया सीगा भी भाजी मैं ना हुण इत्थे नहीं रह सकदा हैगा मेरा मन बड़ा खराब है भी मैं ना हुण सिर्फ अचार नाल रोटी खा लाँ किते भी रह के पर मैं लुधियाणे शहर च नहीं रह सकदा मन इन्ना खट्टा हो गया सी लुधियाणे शहर दे मतलब कह लो कि दित्ता भी बड़ा कुछ पर जदों दुख दित्ते ते उदों इन्ने क दुख दित्ते भी उत्थे साह लैणा भी औखा हो गया उस हवा दे विच साह लैणा भी औखा हो गया सीगा सो इदा भी मैं जो सतारा छड़िया तो मैं उन्होंने अपने कागज पत्र अपने प्लाट के जो भी मेरे हिस्से मिले भी उन्होंने दिया भी तुम्हें इनू वेचो इनू वेचो इनू घट च वेचो भी है तुहाडे सपुरद हैगा वा भी हुण मेरे पल्ले कुछ नहीं हैगा चलो मैंने उन्होंने मुड़ के कदे कहा नहीं है भी साडा कुछ देनदारी रह गई है तो इस तरह फिर असीं उह छड्ड के ते अमृतसर आ गए हैं जी। सरदार जी जानना चाहुंदा जे हौजरी के व्यापारी तो सुब किवें बनया आइसक्रीम की रेहड़ी लाउण दा क्योंकि व्यापारी सी तुसीं आइसक्रीम तो पता भी नहीं होएगा बनाउणी किवें है किस तरह सुब बनया सर। सुब इदा जी कहिंदे जदों बंदे ते मुसीबत होवे ते अपने आप कोई ना कोई फटकरा मारदा कोई ना कोई राह लभदा आ बाकी सियाणे दी कहावत है कि लोड़ काढ दी माँ आ मैं कदे जिंदगी च जॉब कीती नहीं सीगी इत्थे आ के मैं फिर भी उन्हां दी बड़ी शाबाश करदा अज उन्हां दी मैं दिलों इज्जत करदा कि जिन्हां ने बिल्कुल अनजाण बंदे नूं दुकान ते काम रख्या पर सैलरी इन्नी घट सी मैं किराए ते रहना 3 बच्चे भी पालने आ राशन भी चलाना ना जी उन्नी सैलरी च मेरे घर का गुजारा नहीं सी हुंदा तो फिर मैं उन्होंने 3 महीने बाद बेनती की भी भाजी मैं काम छड़ देना है कहिंदे की करोगे मैं क्या जी मैं ना यूट्यूब तो ना कुल्फी बनानी सीखी है भी उसकी रेहड़ी लावांगा उन्होंने मैंने फिर हिम्मत दी शाबाश दी भी बाजार जिथे अड्डा लाना जे किसी नूं जिहड़ी कोई गल कहनी है कोई तकलीफ देगा तो सानूं दस्सिओ असीं तुहाडे नाल खड़े हां इदां करदे करोंदे जी यूट्यूब तो कुल्फी बनानी सीखी सब ना पहलां फिर दुध की बोतल बनानी सीखी कुल्फी की रेहड़ी लाई साल क मुड़ के सर्दियों फिर कम परेशानी वाला पै गया क्योंकि सर्दियों फिर नहीं सी कुछ करना आता इदा उदों भी दिन माड़े आए फिर माड़े चंगे आए फिर इदा एक साडे डैडी दे मामा जी दे बेटे ने बाहर अमेरिका दे विच फिर उन्होंने गलबात होंदी रही फोन पर उन्होंने मेरा नंबर किसी को लिया तो फिर वो सानू कहिंदे सी कोई काम करो तो काम हुण कोई तुहानू दस्सिया भी मालकी की ही काम तो कोई हत्थी आता नहीं उन्होंने फिर यही बेनती की भी कुल्फी आइसक्रीम बनानी आती है वो कहते यदा फूड ट्रक तैयार करते हैं आप तो मैं उन्होंने दस्या भी इन्ने के पैसे लग जाएंगे कहते कोई नहीं जिन्हें भी लग जाएंगे महाराज सेवा साढ़े को लेगा तो वो फिर उन्होंने हैल्प की तो जो यूट्यूब तो काम सीखा सगा वो अज संगत की सेवा कर रहे हैं। फिर ये सरदार जी ने जेडे हौजरी के व्यापारी से पर अज हालात ने यहोजी मार मारी है ये अपना परिवार पालन वास्ते आइसक्रीम की रेहड़ी लाते हैं अते बहुत सारे यहोजे इंसान भी ने जिन्हां दे हालातां दी मार पैंदी है वो टुट जांदे ने हार जांदे ने पर सरदार जी ने हिम्मत नहीं हारी अज भी परिवार पालन नूं तरजीह दे रहे ने मेहनत नूं तरजीह दे रहे ने। सरदार जी जिवें कि जिन्हां दे माड़ा टाइम आउंदा है वह टुट जांदे हार जांदे ने की अपील लाउणी चाहुंदे आ बहुत सारे यहोजे इंसान ने तुहाडे ते तुहाडे नाल वापरियां बड़ियां होरनां नाल भी इस तरह वापरदी है वो टुट जांदे ने हार जांदे ने दूजियां नूं ताने मिने मारदे ने जां रब नूं ताने मिने मारदे ने की अपील लाउगे? अपील बेनती इदां ही है जी सारियां नूं कि मतलब कुछ दिन अगर दुख दे आ जाण तो उहदे च हौसला नहीं छड्डना चाहिए हैगा मेहनत करते रहना चाहिए असी अपने बच्चों नूं आप नूं यही मोटीवेट करीदा भी मेहनत करनी है मेहनत उदों तक करनी है जदों तक महाराज ने शरीर दे विच साह दित्ते हुए ने जी तो एक ना एक दिन साढ़े लिए चंगा आएगा। वो सियाने कहिंदे ने 12 साल बाद रूड़ी की भी सुनी जाती है कि साढ़े भी महाराज साड़ी पुकार सुनेगा वो लड़ लगे हैं कि उस उसकी कृपा दृष्टि तरस साढ़े ते करेगा फिर वो साढ़े पुराने दिन आएंगे हो सकता मैनू तो इतों तक भी आस हैगी
कि पुराने दिनों नालों बेहतर भी वो साढ़े लिए अगे फिर दिनों तैयार ने। सो सारे यही बेनती है जी कि अगर कोई समा माड़ा आता तो वो गलत पासे ना जाओ। महाराज की एडा सोहना महाराज ने शरीर दिता, एडा सोहनी सानू जून बख्शी है जी 84 लाख सब ना वधिया गिनी जाती है कि इहनू इदां अपने आप ना खत्म करो। की पता कल का सूरज सारे लिए की लैके बैठा है। वा सरदार जी की हिम्मत नूं सलूट जरूर है। सरदार जी अपना एड्रैस जरूर बोल दिओ क्योंकि हौसला अफजाई वास्ते असीं चाहुंदे आ कि जिहड़े भी इधरों दी रस्ते तां नहीं जांदे हुण उह जरूर तुहाडे तांई पहुंचण अते उहनां नूं सेध भी जरूर मिलेगी कि व्यापारी तों जे रेहड़ी ते भी आउणा पैंदा तां हिम्मत नहीं हारनी चाहीदी। तां अपना एड्रैस जरूर बोलिओ। एड्रैस इदां जी शहाड़ा चौंक पार करके अगे 400-500 मीटर अगे आओ, पिछे अपने ओम पार्क ते सेवा केंद्र पैंदी, उहदे बिल्कुल सामने अपना फूड ट्रक लगदा। दुपहरे 1:30 तों लैके रात दे 11 बजे तक इत्थे आने आ। बाकी स्रोतियां नूं ते संगतां नूं बेनती है कि एक वारी सेवा दा मौका दिओ। क्वालिटी और सफाई का पूरा ध्यान रखा जाता है जी। क्वालिटी तो सफाई वालों तुम्हें किसी किस्म की भी उलांभा नहीं आएगा। धन्यवाद है। तो ये सरदार जी ने जेडे कि इस वेले मेहनत नाल अपना परिवार पाल रहे हैं। हौजरी के व्यापारी से पैसों की कोई थोड़ नहीं सी, पर अज पैसों लिए मुहताज होना पाया, दूजे के सामने हाथ फैलाने पे, पर फिर भी हिम्मत नहीं हारी है। अज भी अपना परिवार पालन वास्ते मेहनत को तरजीह दे रहे हैं। तो सानू भी सेध लैनी चाहिए है कि जे माड़ा चंगा टाइम आता तो हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। सरदार जी जिवें मेहनत नाल अपना परिवार पाल रहे हैं, तुसीं भी अपना मेहनत नाल परिवार पालो तो अपने परिवार को तरजीह दो, मेहनत को तरजीह दो, उस रब के भाणे के रहो। सो मैनू दिओ इजाजत, मैं हाँ तुहाडा दोस्त धर्मवीर जी लाली।